बदलते मौसम में बच्चे अक्सर बीमार हो जाते हैं, नज़ला खांसी जुकाम उनको लग जाता है और लोग कई बार ये कहते हैं कि नज़र भी लग गई है। सर्दी जुकाम नज़ला और नज़र से बचने का एक ही उपाय, काले रंग की ऊन बच्चे के दोनों घुटनों पर बांध दें, काले रंग की ऊन बच्चे की कलाई पर बांध दें, काले रंग की ऊन बच्चे के गले में धारण कर दें और ये सब शनिवार वाले दिन करना है। आप देखेंगे कि बच्चे को जो मौसमी बुखार है, मौसमी बीमारी है, उससे भी बचाव हो गया और नज़र से भी बचाव हो गया।